آداب ناظرین، سیاست ٹی وی کے بہت خاص پروگرام حیدرآبادی ستارے میں میں آپ کا میزبان کے بی جانی آپ سبھی کا استقبال کرتا ہوں۔ دوستو، آج ہم بات کریں گے انسٹاگرام کے ریل بنانے والے بہت سارے جو کریٹرز ہیں، انہی میں ایک بہت ہی زبردست یونک، یعنی ان کا انداز بیان یا پھر ان کی شاعری یا پھر وہ جس طریقے سے پریزنٹ کرتے ہیں، لوگ ان کو بہت زیادہ دیکھنا پسند کرتے ہیں، اور ماشاءاللہ ان کے فالوورز بھی 2.5 ملین میں فالوورز بھی ہیں، اور شعر و شاعری کا جہاں تک تعلق ہے بڑے اچھے اشعار بھی سلیکٹ کرتے ہیں۔ تو انہوں نے ایک نیا ہی کام انسٹاگرام ریل کے ذریعے پیش کیا ہے، جو اردو کی ترقی اور ترویج کے لیے بھی ایک اہم اور نمایاں رول ادا کر رہا ہے۔ تو میری مراد ہے انسٹاگرام کے مسٹر شاعر۔ مجھے کیا خبر تھی کہ تم سے اتنی محبت ہو جائے گی؟ مجھے تو بس تمہارا مسکرانا اچھا لگا تھا۔ نہ دل ہوتا نہ دل روتا، نہ دل سے دل جدا ہوتا۔ نہ دل ہوتا نہ دل روتا، نہ دل سے دل جدا ہوتا۔ نہ تم اتنے حسین ہوتے، نہ تم پر دل فدا ہوتا۔ مسٹر شاعر کے نام سے جو جانتے ہیں، آج ہمارے اس اسٹوڈیو میں موجود ہیں، ہم آپ سے ملاقات کرواتے ہیں مسٹر شاعر۔ مسٹر شاعر، آپ کا بہت بہت استقبال کیا جاتا ہے ہمارے اس شو میں، اور بڑی مسرت کا دن ہے، بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ آج آپ نے وقت نکال ہی لیا۔ تھینک یو سو مچ، شکریہ۔ السلام علیکم، بہت خوشی ہوئی میرے کو کہ آپ یہاں پہ بلائیں، اینڈ بینگ پارٹ آف ایک ایونٹ تھا یہاں پہ، جس کی وجہ سے آنا ہوا، اور بھائی سے بھی ملنا ہوا۔ تھینک یو سو مچ۔ پہلا جو میرا سوال ہے وہ یہ کہ آپ محمد شاہ نور شاہ سے جی مسٹر شاعر کیسے بنے، اس بارے میں بتائیے۔ محمد شاہ نور شاہ میرا نام ہے، اینڈ سارے فیس بک کے یا کوئی دوسرے اکاؤنٹس پہ میں شاہ خان شاہ ایسے نام یوز کرتا تھا، اپنا اوریجنل نام نہیں یوز کرتا تھا۔ سو ان کورونا کے ٹائم پہ یو ہیو نتھنگ ٹو ڈو، کچھ کرنے کے لیے نہیں تھا، تو ویڈیوز بناتا تھا شاعری کے۔ اچھا، تو بائی وچ آئی گاٹ فیمس، پیپل یوز ٹو سے دس گائی شاعر شاعر، شاعری کی ویڈیوز بناتا تھا، تو لوگ نے مسٹر شاعر نام رکھ دیا، تو وہ میں نام ہٹایا شاہ خان، ان میں مسٹر شاعر رکھ دیا۔ تو دس نیم از گیون بائی دیم اونلی۔ اچھا، میں یہ نام نہیں چنا، یہ آپ کی آڈینس نے چنا، دے ہیو چون۔ اوکے، یونیک ہے یہ، ایک انگلش کا اس میں لائک اے پوئٹری، وین یو ڈو پیپل ہو آر پوئٹس یو گیٹ مسٹر لقب ایز اے مین، دین دیر از اے پوئٹری، تو شاعر کر کے آ گیا، تو بہت بہت اچھا لگا ہے نام۔ پھر بعد میں جولائی از مائی ڈیٹ آف برتھ، سو آئی یو 07۔ اچھا، تو وہ حساب سے بھی آپ کو مسٹر شاعر بڑا بہتر لگتا ہے، اور یہ لکی بھی آپ سمجھتے ہیں؟ اف دے ہیو گیون، یہ لوگ اگر یہ نام چوز کرے دین ڈیفینیٹلی دس از مائی نیم۔ اوکے، اچھا ایک بات ہے، آپ انسٹاگرام اور آپ کی جو مقبولیت ہے، جو شعر کا پہلا مصرع اور پھر دوسرا آپ کا چہرہ، کیا آپ اس کو مانتے ہیں؟ سارے شاعریاں پہلے جو رہتے تھے دو لائن کے، کبھی کبھی میں لکھ لیتا تھا، دین آئی یوز ٹو سے اٹ، اچھا لگنے لگا سب کو۔ اب میرے پاس کنٹینٹ بچا نہیں، میرا اتنی آئی ڈونٹ ہیو سو مچ ایج، تجربہ اتنا نہیں ہے شاعری کا، تو لوگ پیپل یوز ٹو سینڈ می کہ فلاں شاعری ہے، جون ایلیا کی ہے، نصیر ترابی کی ہے، سو وین دے یوز ٹو سینڈ می، آپ اپنی آواز میں اس کو پوسٹ کرو، اچھی لگتی تھی، آئی یوز ٹو پوسٹ دا ویڈیو۔ پھر رہی بات چہرے کی، آئی گاٹ فیمس بیکاز آف مائی کرلی ہیئر اینڈ مائی وائس، دیٹس اٹ۔ نہیں، لیکن آپ اس کو مانتے ہیں یا نہیں، یہ بتائیے، کیونکہ دیکھیے پہلا جو مصرع ہوتا ہے اور پھر اس کے بعد آپ کا چہرہ، یہ دونوں مل کر اس میں ایک جان ڈال دیتے ہیں، پھر آپ کا پریزنٹیشن بھی بڑا زبردست ہوتا ہے، اس بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ آئی تھنک میں انڈرسٹینڈ کرتا ہوں واٹ ایور آئی ایم سیئنگ، سو آف کورس دا فیس ایکسپریشن ایوری تھنگ کمز دیئر، سو آئی اگری، مانتا ہوں، آئی اگری۔ نہیں، ایک شعر ہے، آنکھوں میں تیری ایک کرشمہ ضرور ہے، آنکھوں میں تیری ایک کرشمہ ضرور ہے، تو جسے دیکھ لے وہ تڑپتا ضرور ہے۔ ماشاءاللہ، تو بڑا زبردست ہے، آپ کے چہرے کے حساب سے، آپ کے بالوں کے حساب سے، آپ کا بڑا ہی، یعنی مطلب
यूनिक स्टाइल है जिसकी वजह से भी शायद आपके फॉलोअर्स आपको बहुत ज़्यादा फॉलो करते हैं। जी जी माशाल्लाह। नजरें चुरा रही हो ये बेरुखी है कैसी, खैर कब तक रहोगे आखिर यूँ दूर दूर हमसे, मिलना पड़ेगा एक दिन आखिर ज़रूर हमसे। नजरें चुराने वाली ये बेरुखी है कैसी कि कह दो हुई है अगर कोई ख़ता हमसे। मोरओवर हर फ्राइडे आई प्रीच अबाउट इस्लाम, थोड़ी बहुत हदीसें जो मैं पढ़ा था बचपन में, दिनियात स्कूल से था मैं, तो हम लोग जितनी भी हदीसें पढ़े थे एवरी जुमा आई प्रीच चिल्ड्रन हु आर एक्चुअली फॉलोइंग मी कि माँ बाप की इज्जत करो, अच्छे काम करो। लॉट ऑफ वीडियोज़ ऑन फ्राइडे इट्स अबाउट प्रीचिंग, टॉकिंग अबाउट इस्लाम, टीचिंग पीपल अच्छे से पेश आना, मुस्कुरा के बात करना, बस यही सारी चीज़ें। संडे के दिन रमज़ान में माई कॉन्टेंट चेंजेस एक्चुअली। अच्छा, बट आई डोंट स्टॉप मेकिंग वीडियोज़ इन रमज़ान। रमज़ान में मैं हरगिज़ वीडियो पोस्ट करना नहीं रोकता हूँ, बिकॉज कंसिस्टेंसी हर काम में ज़रूरी है। बेशक मुश्तरी के साथ अगर काम करें तो आई थिंक रिजल्ट मैटर्स, नॉट वन आवर टुडे, मे बी आप 6 महीने पहले जो वीडियो पोस्ट करें दैट कुड गेट वायरल। तो हर चीज़ में जो बोलता हूँ इट शुड रीच एंड लोग उस पर अगर अमल कर लें तो अल्लाह सवाब देंगे इंशाल्लाह। बेशक। खुशी इंसान को उतना नहीं सिखा सकती जितना हम सिखाता है, तकलीफ सिखाती है। अल्लाह ऐसी माफ़ी दे जिसके बाद हमसे गुनाह ना हो, या अल्लाह ऐसी हिदायत दे जिसके बाद हम कभी गुमराह ना हो, या अल्लाह ऐसी रजा दे जिसके बाद कोई नाराज़गी ना हो, और ऐसी रहमत दे कि उसके बाद कोई अजाब ना हो, या अल्लाह हम सबको ऐसी इज्जत दे जिसके बाद कभी जिल्लत ना हो। तो आप शायरी के साथ साथ मोटिवेशन वीडियोस भी आप पोस्ट करते हैं? कई सारे मोटिवेशन वीडियोस हैं। जुम्मे के दिन अगर आप इफ़ यू सी फ्राइडेज मैं हदीस के साथ कई सारे वीडियोस पेश करता हूँ। अच्छा, तो शायद यही वजह है कि बहुत सारे फॉलोवर्स आपसे बहुत ज़्यादा खुश हैं। या मैं एक बार बेंगलोर गया था, वेरी न्यू, मैं इंडिया बहुत रेयर आता था बट छुप के रहता था। अच्छा। मेरे को डर लगता है ये सारे फैंस से वगैरह, डर मतलब बहुत ज़्यादा आप चाहते हैं। बहुत नई चीज़ थी ना मेरे लिए, तो अचानक से कई सारे लोग आए तो घबराहट सी होती ना। बिल्कुल। और शायद उस टाइम पर भूखा भी था, मैं पेट खाली था तो और घबरा। सो एक छोटा बच्चा आया था। अच्छा। मैं समझा कि सारे क्राउड को देख के ये भी आ गया। अच्छा। मैं बोला ही वॉज इन बैंगलोर, आई स्टडीड इन बैंगलोर, तुम्हें मुझे देखी क्या, तुम्हें मुझे पहचानती हूँ मालूम ना अभी तुम्हें। मम्मी के लिए जुम्मे के दिन तुम्हें शायरी बोलते नहीं क्या? क्या माशाल्लाह। सो दिस अल्हम्दुलिल्लाह आई अल्लाह से दुआ थी कि व्हेनेवर आई मेक वीडियो अल्लाह दिस शुड रीच टू द पीपल। क्या अल्लाह मेड दिस हैपन, अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत बड़ी बात है। चलिए मैं एक आपका बड़ा ही दिलचस्प शेर सुनाना चाहूँगा। उम्मीद के आगे टूट जाना अच्छा नहीं लगता, किसी और के आगे हाथ फैलाना अच्छा नहीं लगता। मुझे हमेशा देने वालों की कतार में रखना मेरे मालिक, तेरे दर के सिवा कहीं और सर झुकाना अच्छा नहीं लगता। क्या बात है, अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत ज़बरदस्त बात है। तो इस लिहाज से मैं एक सवाल जानना चाहूँगा कि संजीदा शायरी में आपका शौक कैसे हुआ? बचपन में ग्रैंडफादर, माय ग्रैंडफादर जन्नत नशीन हमारे नाना जान थे, ही वाज फ्रॉम बॉम्बे। अच्छा। लेटर ही गॉट माइग्रेटेड टू बैंगलोर। अच्छा। तो मैं बैंगलोर में उनके साथ रहता था, ही यूज्ड टू डू शायरी। अच्छा। तो वो टाइम पे बाउंसर जाते थे लेकिन याद रह जाते थे। अच्छा। जैसे बच्चे लोग कोई कुछ भी याद करे कलिमात याद रह जाते, उसी तरह शायरी 1 से 4 बार सुनेंगे तो याद हो जाएंगी। तो वो याद रह जाते थे, बट अभी तो बिकॉज यू सी द वे वो शायरी बोलते थे, द मेनी अदर शायर जो फलसफे अंदाज में जॉन एलिया बोलते, आई गेट रियली इम्प्रेस बिकॉज आई अंडरस्टैंड, दैट्स वाई ये शायरी जो है मेरे को बहुत पसंद है। एंड मैं वो चूज़ भी करता हूँ वेन एवर माई फॉलोअर्स फ्रेंड्स हु सेंड मी, मैं वो बना के पोस्ट भी करता हूँ। दूर रहने वाले मुझे एक बात कहनी है, तुम्हें अगर मेरा ख्याल आया तो अपना ख्याल रखना। चलो। तो आप अपने नाना जान का नाम इस प्रोग्राम के जरिए ज़रूर बताएं। रशीद खान माशाल्लाह। वो जनाब माशाल्लाह वो शायरी पढ़ते थे और आप उसको याद किया करते थे, बचपन की बात अगर याद। पैर दबाते हुए, और पैर दबाता था, सर दबाता था। अच्छा। हाथ थक जाते थे, मूर्ख चोर दबा बोलते थे बिकॉज वो एक वाहिद थे, छुपा छुपा के पैसे देते थे। अच्छा। और साथ साथ उनकी शायरी भी आपने चोरी कर ली। शायरी के साथ साथ ही इस्लाम के बारे में बहुत सारी चीज़ें सीखने मिली, अदब एहतराम, लोगों की इज्जत करना, बड़ों की इज्जत करना, छोटों को जिस तरह से पेश आना,
सारे सारों को अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मेरे जो नाना जान ही इज़ टू तरबियत ऐसी थी, यानी बिल्कुल सिखाते थे अदब, खाने के टाइम पे बात नहीं करना, ये सारे आपको मालूम होंगे. बट ही वॉज वेरी स्ट्रिक्ट, क्या पठान थे, हाँ वेरी स्ट्रिक्ट. बिल्कुल एक मार दो टुकड़े, नहीं करना है, नहीं खाना है तुमको, छोड़ो उसको, जाओ तुम नहीं खाओ, क्या एक बात. बात. और जबान उनकी हल्की सी बॉम्बे की थी अच्छा तो और सख्त. हाँ हाँ वेरी नाइस. तो ये नाना जान की तरबियत का नतीजा है अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत बड़ी बात है. वंडरफुल. पीछे बैठता था उनके मैं बाइक पे, अभी तो अल्लाह को प्यारे हो गए. जी शी यूज़ टू लव माई मदर वेरी वेरी क्लोजली, बहुत अच्छा ज़्यादा प्यार करते थे. अच्छा पढ़ले अच्छा मुरख चोर बोलते थे. तो आपने कभी अपने वीडियोस में इस लफ्ज़ को यूज़ किया या नहीं? नहीं नाना, आई थिंक यू नो दिस इज टीनेज, 10th के बाद आप कॉलेज में जाते हो फला, तो उस टाइम पे आप पूरा अक्लमंद होश रहता है आपको, झूठ का कुछ भी, चोरी का कुछ भी, गलती आप कर रहे हैं आपको मालूम है तो आप उसको कवर भी कर सकते हैं कि बेशक झूठ बोल रहे हैं ना आप, तो मुरख चोर झूठ बोल रहा है, यू नो. तो वो वक्त गुजारा मैं, जिस वक्त मेरे डैड मॉम जो है ना दे वर वर्किंग, सो आई टू स्पेंड लॉट ऑफ टाइम विद माई ग्रैंड फादर, अच्छा गोइंग टू सलाह मस्जिद जाने के टाइम पे, आने के टाइम पे उनके साथ ग्रॉसरी भी लाने जाता था. अच्छा वेरी गुड. बहुत ज़्यादा करीब है नाना दिल के. हाँ हाँ बिल्कुल. अर्ज किया है कि ये जिंदगी है साहब, जीना सिखाए बिना मरने नहीं देती. लेकिन एक बात है मिस्टर शायरी, मैं कहूंगा क्योंकि बहुत ही शॉर्ट और बड़ा, शानूर शानूर भी कह सकता हूँ क्योंकि जी, आपको बहुत ज्यादा जो अच्छा लगता है मैं शानूर. शायर भाई, नहीं लोग दे दिए ना, मैं नहीं हूं. हाँ ठीक है, मैं तो आपको शानूरी कहूँगा. जाकल्ला. शानूर जी, हमें ये बताइए कि दर्द भरे दिलों के आप मरहम बनते जा रहे हैं, बाप आपकी रील का इसमें क्या राज होता है? रे जी, कई सारे बच्चे. पहले तो मैं सवाल का जवाब दूंगा, उससे पहले बॉयज हॉस्टल, देन यू ग्रो अप, यू नो यू सी एवरीबडी देयर. अब होता क्या, बच्चे सारे कंसंट्रेशन पढ़ाई पे नहीं है, फ़ोनों में है, सोशल मीडिया, व्हेन दे इंटरेक्टिंग बेशक दे आर नॉट, उन लोग का फोकस चेंज हो गया. सो सिंपली आई टेल पीपल समथिंग विच इज़ मोर इम्पोर्टेंट इन लाइफ इज़ योर पेरेंट्स. दे डोंट अंडरस्टैंड दैट, बट शायरी वो लोग को दर्द गम का मरहम कैसा बन रही, जबकि आई एम प्रीचिंग देम फॉर गुडनेस, अच्छी चीज़ भी सिखा रहा हूँ. तो ऐसा है कि या तो दे आर नॉट एबल टू अंडरस्टैंड, या फिर द सराउंडिंग्स आर नॉट मेकिंग देम अंडरस्टैंड. ये जो बच्चे हैं ये लोग पढ़े पे ज़्यादा ध्यान देना, और ये आप समझ रहे हैं मेरा मतलब क्या है, दे शुड नॉट फॉल फॉर लविंग समवन इन अ वेरी स्मॉल यंग एज. 13 साल के बच्चे शायरी सुनते हैं, उन्होंने ऐसा क्या दर्द है बोलते, वाह, ऐसा समझ जाते शायरी को कि उनके ऊपर बीती वो चीज़. अब शायरी का आपका जो सवाल था, आवाज़ शायद मेरी बहुत ज़्यादा लो हो जाती, एंड मोस्ट ऑफ यू कैन सी इन माई आईज दैट आई हैव अ पेन. वो सिर्फ वीडियो के लिए है बस, ट्रस्ट मी, इट्स जस्ट फॉर द जी वीडियो, बिकॉज थोड़ी बहुत उसमें एक्टिंग भी होना ज़रूरी है. मैं ऐसा तो मेरा कुत्ता मर गया है, मेरा कुत्ता मर गया. सही है सही. तो फेस एक्सप्रेशन, ये सारी चीज़ें क्या, इट एनहांसेस द वीडियो टू वॉच मोर एंड मोर. दैट्स हाउ योर एल्गोरिथम ऑफ व्यूज इंक्रीजेस, दैट्स हाउ यू गेट नॉन फॉलोअर्स रीच टू यू. तो इसी तरह फॉर यू पे उसका चीज़ बढ़ती है. ये एक इंस्टाग्राम का इनसाइट है, ऐसा करना ज़रूरी है एक्चुअली, वीडियो के बिल्कुल लिए, वीडियो के लिए बस. नहीं, बिल्कुल आप जिस अंदाज में गुफ्तगू कर रहे हैं और जो चीज़ें बता रहे हैं, जी जो इंस्टाग्राम रील बनाते हैं उनके लिए भी एक बहुत ही हाँ, इट्स अ ज़बरदस्त गुड आइडिया एक्चुअली. आइडिया है. और फिर मिस्टर शायर, मैं शानू शानूर शानूर नो बड़ी अच्छी अच्छी बातें बता रहे हैं, आप इनसे सीख सकते हैं. क्योंकि देखिए, नॉट ए जोक, 2.5 मिलियंस के अबाव आपके फॉलोअर्स है. जी क्योंकि आजकल हम जितने भी देखते हैं, 1,000-2,000 में थक जाता है इंसान टू पॉइंट ये फाइव फॉलोअर्स. मिलियन तो है, लेकिन अभी रिसेंटली 2.8 मिलियन हुए. मैं, बिल्कुल हमारे मैनेजर साहब है नुमान, आई वॉज कमिंग अलॉन्ग विद हिम, आई शोड हिम कि तुमको लगता कि इतना सा है 2.8 मिलियन, फिर उनको मैं दिखाया कि एक महीने का मेरा रीच कितना है, 46 मिलियन है हाँ, क्या बात. महीने का रीच. तो आई थिंक आई ओनली, आई डोंट थिंक दैट आई ओनली रीच आउट टू माई फॉलोअर्स, आई ऑल्सो रीच आउट टू द पीपल हु डोंट फॉलो मी. सो अलहमदिल्ला अल्लाह इज़ मेकिंग दैट पॉसिबल, यू नो, बेशक सही अलहमदिल्ला. बात.
नेक नीयत थी और साफ गोई से हाँ आप काम करते हैं तो अल्लाह ताला बरकत देता है, कोई भी काम करिए, है ना, जी जी है जी ना। तो एक बात नियत है, साफ रहना बहुत ज़रूरी है। बिल्कुल हदीस है, इन्नमल अमाल बिन नियत, सारे अमाल का दारोमदार नियत पे। नियत, तो अल्लाह आपकी आपकी दौलत नहीं देखता कि आप कितने अमीर हैं, चेहरा नहीं बेशक देखता कि कितना खूबसूरत है, अल्लाह आपका दिल देखता है। अल्लाह बेशक, दिलों के जानने वाले हैं, किसके दिल में क्या छुपा है सिर्फ खुदा जानता है। दिल अगर बेनकाब होते तो सोचो कितने फसाद होते। क्या बात है। फितूर होता है हर उम्र में जुदा जुदा, फितूर होता है हर उम्र में जुदा जुदा, खिलौने इश्क पैसा और फिर खुदा खुदा। सो ऑलवेज हैव क्लीन हार्ट, गुड इंटेंशन, बिकॉज अल्लाह लव्स दोज हू कीप देयर हार्ट क्लीन। तो बस साफ दिल से चलो, लोगों से मुस्कुरा के मिलो, सर झुका के मिलो, अदब एहतराम से पेश आओ। यही चीज़ है जो आई थिंक आपकी चीज़ों को इन्हांस करती है, बेशक सही ग्रूमिंग बात। स्किल्स। या हाँ एक बात है शानूर साहब, किसी भी शेर का आप जो इंतखाब करते हैं तो क्या सोचते हैं? फिर बच्चे अगर रहे ना तो कुछ भी बोल दो वीडियो लेके चले जाते हैं, बट व्हेन आई पोस्ट द वीडियो मोस्ट ऑफ टाइम मेरे पास ना ऑलरेडी अशार लिख के आते हैं कि भाई आप फुली शायरी बनाते, बोले आप वादा कर रहे। कई सारे मेरे पास हज़ारों मैसेजेस हैं, मेरे पास टाइम ही नहीं है। अभी देखो आप, मैं जब से हैदराबाद आया 5-6 दिन हो गए, अभी तक एक वीडियो नहीं डाला मैं। मेरा अच्छा इससे एल्गोरिथम इफेक्ट होता, लेकिन इट्स ओके, मैं आई कैन कवर द एल्गोरिथम। बट अभी मैं देखता हूँ कि कौन क्या भेजे, मैं खुद का बनाने से पहले लोगों का देखता हूँ कि वो लोग को क्या सुनना पसंद है, तो मैं अच्छा वो लोग जो सुनना चाह रहे हैं मैं वही पोस्ट करता हूँ। ये अच्छा सवाल का जवाब नहीं बिल्कुल सही जी। बात है। समटाइम्स मेरे दिल को जो शायरी लगी, यानी जो बोलना चाह रहा हूँ मैं, बस इसलिए अर्ज किया है। बिल्कुल एक इरशाद, दर्द है मुझे जीने नहीं देता, दिल सब्र कर जाता है मुझे रोने नहीं देता। क्या बात है। मैं उसका हूँ, मैं उसका हूँ, ये राज वो जानती है, मगर वो किसकी है ये सवाल मुझे सोने नहीं देता। क्या बात टाइम नहीं मिला, मगर आप पोस्ट कर दो, मैं इसको अपने पे पोस्ट कर अच्छा लूँगा इंशाल्लाह। बिल्कुल। बिछड़ कर उसका दिल लग भी गया तो क्या लगेगा, वो थक जाएगा और मेरे गले से आ लगेगा। मैं मुश्किल वक्त में काम आऊँ या ना आऊँ, मैं मुश्किल वक्त में काम आऊँ या ना आऊँ, मुझे आवाज़ दे लेना तुम्हें अच्छा लगेगा। यानी जब जब आपको टाइम मिलता है आप जो है पोस्ट कर देते हैं जी और फिर फॉलोअर्स आपको फॉलो करते करते उस आपकी शान में तो बहुत ज़्यादा तारीफें आती हैं। बट आई वुड लव कि जो भी यंगस्टर्स द फॉलोइंग मी, जो मेरे पुराने फ्राइडे के वीडियोस हैं उसको फॉलो करो, सीखो उन चीज़ों से। माँ बाप की अहमियत क्या है, रिस्पेक्ट दम, सबसे ज़्यादा अहम आपके लिए माँ बाप है। जो वालिद की कदर करता है कभी गरीब नहीं होता, क्या जो बात है माँ की कदर करता है कभी बदनसीब नहीं होता। क्या बात है। तो ऑलवेज स्टे अलॉन्ग विद देम, जाओ माँ बाप के सर पे बोसा लो, प्यार करो, अच्छी नज़र से देखो, बिकॉज़ वो ना होते तो आप आज ना होते। उनकी बेशक दुआएं हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह आई एम स्टेबल अल्हम्दुलिल्लाह। सही बात है। सर पे कोई ताज है ना ही ये सर किसी ताज का मोहताज है, जो वालिद की कदर करता है कभी गरीब नहीं होता, कभी गरीब नहीं होता, और जो माँ की कदर करता है वो कभी बदनसीब नहीं होता। अच्छा शानूर साहब, आप जो भी शेर पढ़ते हैं इस गज़ल के शायर को जानते हैं या फिर सिर्फ शेर को जानते हैं? पहले ऐसा होता था कि वो आई यूज़ टू लिसन लॉट ऑफ शायर्स, शायरी हम लोग यूट्यूब पे सुनते थे, बट सुनने के लिए अच्छी थी, जब हम पे थोड़ा बहुत बीता तो फिर बोलने में मज़ा आया। सुनता था वो लोग को, मैं जानता हूँ कई सारे शायर जो मैं शायरी करता हूँ, आई नो देम वेरी वेल, आई हैव सीन देयर वीडियोज़ एंड आई हैव ऑल्सो रेड देयर शायरीज, आई नो देम बट नॉट ऑल ऑफ देम ऑफ कोर्स, सम दे ब्रिंग मी ओके आई डू दिस, आई डोंट नो ऑल ऑफ देम, ऐसा है। अब मेरा जो सवाल है वो ये कि जो भी शायर होता है वो अपने महबूब के लिए गज़ल लिखता है, क्या इस शायर के दिल में अरे भी बाप रे, हुस्न गज़ल है नहीं, या सोचा नहीं है शायर, आई या फिर आपको स्टार्टिंग करने आई टेल यू द में? आंसर। सी आई शायरी में किसी दिल टूटे हुए इस चीज़ में, या किसी लड़की से ब्रेकअप हो गया, दिल टूट गया, ऐसा कुछ नहीं है, ट्रस्ट मी। अर्ज करता हूँ कि फिर एक रोज़ मैंने उसे मुकम्मल छोड़ दिया,
हमेशा के लिए। फिर एक रोज मैंने उसे मुकम्मल छोड़ दिया, वो जो छोड़ जाता था मुझे रोज थोड़ा थोड़ा। कई सारे कंटेंट देखता था, फनी कंटेंट आई डोंट थिंक वो मेरे को सूट होएगा, क्रिंज कंटेंट तो बहुत फालतू है, लोग इज्जत ही नहीं देंगे। फिर बाद में आई कैनॉट बी अ यूट्यूबर बिकॉज आई डोंट हैव अ सेट ऑफ अंडरस्टैंडिंग टू मेक अ कॉन्सेप्ट लाइक देयर मेनी यूट्यूबर्स, दे हैव ब्लॉग बनाते, मेरे को तो बात करने भी नहीं आता था। चलो एक बार बोला हाय गाइज, यूट्यूब चैनल में जैसा वो लोग ब्लॉग बनाते मैं कर नहीं कर सकता था। तो बोला शायरी बहुत ईजी है, 15 सेकेंड का काम है, 2 मिनट में वो बैकग्राउंड में म्यूजिक एडिटिंग है, दैट्स हाउ आई स्टार्टेड। दिल बिल टूटा नहीं है, ऐसा नहीं है दिल। करीब आ जाओ कि जीना मुश्किल है तुम्हारे बिन, करीब आ जाओ कि जीना मुश्किल है तुम्हारे बिन, दिल को तुमसे ही नहीं तुम्हारी हर अदा से मोहब्बत है, हर अदा से प्यार है। और फिर ये जो मोहब्बत होती है ना, मोहब्बत बड़े मोहब्बत से होती है। अल्हम्दुलिल्लाह वेरी यंग एज दुबई में आई यूज्ड टू स्टार्ट वर्किंग इन अ वेरी बिग कंपनी, अल्हम्दुलिल्लाह माय फैमिली वाज देयर। तो घर, काम, जिम, बस ये ज़िंदगी थी। जब कोरोना हिट करा था करने के लिए कुछ नहीं था क्योंकि टाइम बहुत था, तो ये टाइम पास बहुत अच्छी चीज़ थी कि इट गेव मी दैट यू नो। देन आई स्टार्टेड पोस्टिंग वीडियोस। कुछ खास ये नहीं कि मेरे को फेमस होना था, ना ही ये कि मेरा दिल टूटा तो मैं शायरी ला। तेरी आँखें पढ़ लेता कि तू बेवफा है मगर पढ़ ना पाया। एक तुमसे मोहब्बत की सिर्फ एक तुमसे मोहब्बत की सिर्फ, फिर मैं मोहब्बत और किसी से कर ना पाया। या फिर आपने कोई हसीना के लिए कुछ शेर कहे? पहली शायरी तो मैं अम्मी के लिए नहीं, वो तो ठीक है। मेरा जो सवाल था उसको आप घुमा फिरा के अपने अंदाज में जवाब दे रहे हैं जी। मैं जानना चाह रहा था कि जो भी शायर होता है वो अपनी महबूबा के लिए गजल कहता है, शेर कहता है, तो क्या ये शायर भी? ना वफा की बात होगी ना वफा का जिक्र होगा, अब जब भी मोहब्बत होगी निकाह के बाद होगी। अच्छा मगर मैं कहूँगा वफा इसको नहीं कहते, वफा कुछ और होती है। वफा इसको नहीं कहते, वफा कुछ और होती है, मोहब्बत करने वालों की अदा कुछ और होती है। अच्छा माशाल्लाह वाह, बहुत अच्छी बात है जी, बिल्कुल। तो बहरहाल ये शेर व शायरी चलती रहेगी, थोड़ा सा मैं यहाँ पर आपको रोकना चाहूँगा जी। तो नाज़रीन आज के लिए इतना ही, ऐसे ही ताबिंदा सितारों के साथ आपकी और हमारी मुलाकात होगी हैदराबादी सितारे प्रोग्राम में। आप अपने दोस्त और होस्ट के भी जाने को इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़। Dar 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 d